बच्चे को एलर्जी है, हर सीजन चेंज होने पे खांसी, जुकाम, रैशेज और हाई आईजी लेवल हो जाता है। दवाओं से ज्यादा जरूरत है शरीर को बैलेंस करने वाली इम्यूनिटी की। तो पेरेंट्स, आज मैं आपको एक ऐसे आयुर्वेदिक सूप की रिमेडी बताने जा रहा हूं जिसका पेड़ आपके आंगन में खड़ा है और वो आपके बच्चे की एलर्जी का सॉल्यूशन भी हो सकता है। मैं बात कर रहा हूं मोरिंगा की, जी हाँ, सहजन की, जो कि बच्चों के लिए एक नेचुरल आयुर्वेदिक इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है। मोरिंगा सूप एलर्जी से लड़ने वाला नेचुरल शील्ड है। 92 न्यूट्रिएंट्स, 46 प्लस एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टी, एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी, गट माइक्रोबायोम फ्रेंडली और हाई आईजीई मॉड्यूलेटर। एलर्जी का ट्रीटमेंट सिर्फ दवा ही नहीं होती, वो हर एक कदम होता है जो माँ अपने बच्चे के लिए लेती है। आज से हमारी रिमेडी फ्राइडे का पार्ट बनिए और अपने बच्चे को हर वीक एक आयुर्वेदिक डोज दीजिए। मैं हूँ डॉक्टर साहिल गुप्ता, आइफा आयुर्वेदा से।